किसको वोट देंगे फिर? जनसुराज को। क्या सच में नीतीश कुमार को डर हो गया है कि जो मजदूर इस बार छठ पूजा में घर आएगा वो हमको वोट नहीं देगा, जनसुराज को देगा? ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि रेलवे ने ट्रेन चलवाने की घोषणा करने के बाद भी ट्रेन नहीं दिया है। इस बात में कितनी सच्चाई है वो तो उन्हीं लोगों को पता होगा, लेकिन जितने भी बिहार और यूपी के लोग मजदूरी करने वाले सूरत और गुजरात में है, वो लोग दिवाली और छठ पूजा में घर जाने के लिए 8-8, 10-10 घंटे से लाइन में खड़े हैं इतनी धूप में, ताकि हम लोग कैसे भी करके छठ पूजा में घर पहुंच जाए। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि अभी तक पूरी दुनिया में, पूरी देश में रेलवे के टिकट पर बाहर से घर आने पर डिस्काउंट नहीं है, बल्कि घर से बाहर जाने पर 20% डिस्काउंट दिया गया।